बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू देसी हेल्थ टीवी। दोस्तों, नज़ला, बुखार, खांसी एक ऐसा अमल है जो कि हमारी सर्दियों में हमें बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब रखता है। ठीक है, ख़ास तौर पर जो रेशा है, जो ज़ुकाम होता है, वो हमारे माइंड में आके बैठ जाता है, हमारे दिमाग में जाके बैठ जाता है और ये इंतहाई ख़तरनाक होता है, जिससे बहुत सारी जो सीरियस हमारी कंडीशन हो जाती है इस ज़ुकाम की वजह से। ये एक ऐसा सर दर्द है दोस्तों, जिससे जान छुड़ाना सालों साल तक नामुमकिन बल्कि बहुत ही मुश्किल हो जाता है उन अफराद के लिए जो कि बहुत ज़्यादा इंग्लिश मेडिसिन्स यूज़ करते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसा नुस्खा, एक ऐसा सदका जारिया मैं आपको बताऊँगा जिससे आप अपने पुराने से पुराना जो ज़ुकाम है, पुराने से पुराना जो रेशा, जो बलगम आपके माइंड में बैठा हुआ है और वो आपके बालों को सफ़ेद कर रहा है और आपकी खांसी और आपके सांस को तेज़ करता है। जैसे आप हल्की सी कोई हरकत करते हैं तो आपका सांस बढ़ जाता है। तो एक छोटा सा वाक़या आपके सामने बयान करूँगा, जिसकी ये किताब है, जिसकी आज मैंने एक किताब पढ़ी तो उसमें ये एक नुस्खा लिखा हुआ था, तो वो मैं आपसे शेयर करने लगा हूँ। वो हकीम थे और उनकी अपनी किताब है। वो लिखते हैं कि मेरे चचाजाद भाई जो कि तिब्बे यूनानी से अच्छी खासी दिलचस्पी रखते हैं, अरसा 10 साल इनको पहले नज़ला शुरू हुआ, लापरवाही की वजह से इलाज की तरफ तवज्जो न दी। जब खांसी शुरू हो गई, बलगम निकलना बंद हो गई और सांस टूटने लगा, इसी तकलीफ़ से अपनी दवाएं ना तैयार कर सके, डॉक्टरों से इलाज करवाना शुरू किया। इलाज शुरू रहे तो अफाका, वरना हालत बदस्तूर। आखिरकार अरसा 2 साल से दमा की शक्ल एक बन गई। जब सफ़र करते तो गाड़ी से उतरते ही दमकशी हो जाती थी। 10 मिनट बैठ जाते, जब सांस दुरुस्त होता तो चलते थे। अरसा 2 माह गुजरते, एक शादी की शिरकत में दोनों इकट्ठे हो गए। जब सुबह नमाज के लिए उठे तो उनको ज़बरदस्त खांसी शुरू हो गई। तकरीबन आधा घंटा यही हालत रही और बलगम खारिज ना हुई। इसी शाम को मैंने कलवंजी का एक कहवा एक प्याली बनवा कर पिलाया और सो गए। सुबह उठे तो उनको मामूली खांसी के साथ ढेरों बलगम खारिज हुई। सुबह बहुत खुश थे, कहने लगे कि मैंने तो इसको मामूली समझकर पी लिया, लेकिन इसने ऐसा कमाल कर दिया कि रात सारी मेरी सुकून में गुजर गई और मेरा बलगम भी सारा खारिज हो गया। और अब वो कहते हैं कि मैं इसको हर 1 माह बाद, 2 माह बाद इसलिए पी लेता हूँ, सर्दियों में ख़ास तौर पर, क्योंकि मुझे बलगम दोबारा पैदा होता है तो फिर मैं उसको ख़त्म करने के लिए ये चीज़ पीता हूँ। तो आइए मैं इसी के बारे में आपको एक चीज़ पेश करने वाला हूँ। वो है दोस्तों ये कलवंजी। ठीक है, कलवंजी आपके सामने मौजूद है। इसका कहा जाता है कि मौत के सिवा हर मर्ज़ का ये इलाज है। आपने करना क्या है दोस्तों, कलवंजी का ये इतना सा ले लेना है बाउल। ठीक है, तकरीबन से 3 से 4 चम्मच ही हैं कलवंजी के। अब मैं इसको कहवा बनाकर इसका मैं आपको दिखा देता हूँ आप लोगों ने किस तरह से तैयार करना है। आप अपने बच्चों को ख़ास तौर पर और वो बूढ़े अफराद जो कि मेडिसिन वगैरह यूज़ नहीं कर सकते, उनको ये चीज़ अप्लाई करवा के आप उनको नज़ला, ज़ुकाम और बुखार से निजात दिलवा सकते हैं। तो आइए चलते हैं, इसका कहवा बना लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक गिलास पानी का लिया था और उसमें मैंने 2 से 3 चम्मच कलवंजी के डालकर इसको बॉयल करने के लिए छोड़ दिए हैं। अब ये बॉयल हो रहा है और इसके बीच में आप शहद ऐड करना चाहें तो शहद ऐड कर सकते हैं। अगर आपने मुंह का जायका नहीं लेना तो आप जस्ट इसको एज ए बीमारी के लिए आप यूज़ कर रहे हैं, अपने बलगम को ख़त्म करने के लिए, तो उसमें शहद या कोई भी शुगर डालने की ज़रूरत नहीं है। आप इसको इसी तरह पी लीजिए। मैं आपको सारा तरीक़ाकार बता देता हूँ। आप ये देख सकते हैं, ये ब्लैक हुआ पड़ा है। ठीक है, देख सकते हैं। ठीक है, अब इसकी मैं आंच बंद करूंगा यहाँ से। कहवा मेरा तकरीबन तैयार हो चुका है। ये आप देखिए, इस तरह का इसका कलर हो चुका है। अब मैं इसकी आंच मैंने बंद कर दी है। अब मैं आपको इसको गिलास में डालकर दिखा देता हूँ। जी मेरे भाइयों, ये मैंने गिलास में डालकर इसको तैयार कर लिया। आप देख सकते हैं बिल्कुल ब्लैक है। ठीक है, ये गर्म मुझे लग रहा है, मैं इसको यहाँ से पकड़ूंगा, आपको दिखा देता हूँ। ये आप देखिए। ठीक है, अंदर से ये बिल्कुल हल्का सा इसमें ग्रीन टच है। ये कलवंजी का कहवा इसको कहते हैं। ठीक है, अब आपको मैं बताता हूँ कि आपने इस अजीम नुस्खा कमाल को कैसे इस्तेमाल करना है। ठीक है, आपने रात को सोने से पहले इसका एक गिलास ये पूरा गरम गरम आप इसको पी लीजिए और अपने गले को कवर करके आप सो जाइए। अगर आपको बहुत ज़्यादा बलगम अंदर इकट्ठी हुई है, जमी हुई है, जो बाहर नहीं निकलती, सरदर्दी बनी हुई आपके लिए, तो आप इसको यूज़ करिए। सिर्फ 1 से 2 दिन आप इसको यूज़ करेंगे तो आपकी बलगम खुल के खारिज होगी, रेशा आपका निकलेगा और आपका सांस बहाल होगा। इससे आपकी सांस की तकलीफ भी ख़त्म होगी और आपके जो रेशे की वजह से हेयर्स वाइट हो जाते हैं वो भी इंशाल्लाह ब्लैक होंगे। आप इसको इस्तेमाल करिए, अपने बच्चों को इस्तेमाल करवाइए, बूढ़ों को इस्तेमाल कराइए, कोई आपके घर में बुज़ुर्ग हैं उनको इस्तेमाल करवाइए और उससे दवाएं ले लीजिए फ्री में।
تو دوستو یہ میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ میں امید کروں گا انشاءاللہ آپ کو پسند آئی ہوگی. میں امید کروں گا انشاءاللہ آپ کو مزید آنے والے دنوں میں ایسی بے شمار اور بہت زبردست ویڈیوز آپ سے پیش کروں آپ کے آگے. تو میرے چینل کو جلدی سے جلدی سبسکرائب کرتے جائیے اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریے. میری تمام جو لیٹسٹ ویڈیوز ہیں وہ آپ تک پہنچ جائیں گی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ.